नमस्कार। ऐसा शायद ही कोई पोल्ट्री फार्म हो जहां पर सांस की समस्याएं ना आ रही हो। तो आज के जो टॉपिक में कवर करेंगे सांस की समस्या का समाधान, और इसमें समाधान में एक प्रोडक्ट है जिसका नाम है PGCF कफ केयर। इस तरह की जो आवाज़ें आती हैं, PGCF कफ केयर, ये एक पहले प्रोडक्ट था जो वो PGCF गोल्ड था, लेकिन ये PGCF कफ केयर है। ये ध्यान रखें, वो अलग था PGCF गोल्ड, ये PGCF कफ केयर है। ये एक हर्बल प्रोडक्ट है जो इसकी कंपोजिशन में आप देखें, वसाका, कंटकारी, दशमूल, बहेड़ा, मुलैठी, गजवान और ख़ास तौर पे तुलसी, सौंफ और इसके अलावा कई और भी चीज़ें हैं इसमें। ये बर्ड के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। कभी भी आप एंटीबायोटिक देते हैं तो उसके साथ अगर आप PGCF कफ केयर साथ में देते हैं तो ये ब्रोंकोडायलेटर और एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है। मतलब एक तो जो कफ है वो काफ़ी जो है थिक हो जाता है, जिससे बर्ड जब सांस लेता है तो खरड़ खरड़ की आवाज़ आती है, या इसके अलावा बर्ड की जो सांस की नली है वो प्रभावित हो जाती है। तो ये उसको क्लीन करने का काम भी करता है, और एंटीबायोटिक के साथ अगर आप इसको देते हैं तो ये एंटीबायोटिक की जो ताकत है उसको बढ़ा देता है। एक तो ये PGCF कफ केयर देने से सांस की नली जो है बहुत तेज़ी से क्लीन होने लगती है, और CRD के ट्रीटमेंट हो तो इसमें सपोर्टिव थेरेपी के तौर पे ये बहुत अच्छा काम करता है, और इससे बर्ड काफ़ी रिलैक्स फील करता है। आप इंसानों के देख लें तो वहाँ तो बहुत ज़्यादा ये प्रोडक्ट यूज़ किए जाते हैं। अगर कोई सांस की समस्या होती है तो ये सौंफ, तुलसी, कंटकारी और मुलैठी, इस तरह के प्रोडक्ट यूज़ किए जाते हैं। पोल्ट्री में भी इसका उपयोग बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहा है, और बहुत सारे पोल्ट्री किसान इसको ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि ये अभी प्रोडक्ट आ रहा है और उसको यूज़ अभी पहली बार ही हो रहा है। ये बहुत पहले से ही ये प्रोडक्ट प्रूव हो चुका है, और बहुत सारे किसान इसको जो भी यूज़ कर रहे हैं वो इससे संतुष्ट हैं। तो प्रोडक्ट बहुत अच्छा है PGCF कफ केयर। और ये ध्यान रखें कि वो PGCF जो गोल्ड है वो ग्रोथ प्रमोटर है, वो अलग प्रोडक्ट है। ये कफ केयर है, ये कफिंग के लिए, CRD के लिए आप इसको दे सकते हैं। और अगर आप छोटी मोटी कोई समस्या है तो बिना एंटीबायोटिक के भी आप इसको दे सकते हैं। एंटीबायोटिक आप डॉक्टर की सलाह से ही लें। वो कौन सा लेना है वो हम गाइड नहीं कर सकते, वो डिपेंड करता है कि पास में आपने कौन कौन से एंटीबायोटिक यूज़ किए हैं और आपके एरिया में कौन से चीज़ ज़्यादा कामयाब हो सकती है, वो डॉक्टर की सलाह से ले। लेकिन PGCF कफ केयर आप एडिशनल अपनी मर्जी से ऐड कर सकते हैं। डोज़ की बात करें तो इसकी डोज़ 5 से 10 ml ये 100 बर्ड के लिए दी जाती है। अगर समस्या बहुत ज़्यादा गंभीर है तो आप इसको 20 ml पर 100 बर्ड के हिसाब से भी ले जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और ये स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है, अगर आपको ये प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं होता आप इस नंबर पे कॉल करके भी ये प्रोडक्ट बड़े आसानी से मंगवा सकते हैं। वीडियो के अंत में एक वीडियो और डिस्प्ले हो रही है, ये PGCF गोल्ड की है, वो भी मंगवाना चाहें वो भी आप मंगवा सकते हैं। दोनों ही प्रोडक्ट प्रूवन हैं और बहुत बेहतरीन रिजल्ट दे रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वो भी जरूर चेक करें। कल फिर हाजिर हो जाएंगे ब्रॉयलर और अंडे के भाव लेकर। बहुत बहुत धन्यवाद।